हेलो साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए जो आप लोग मुझे बताएंगे। दोस्तों, अगर मैं आप लोगों से पूछने लगूं कि सिडबी के नए चेयरमैन कौन है, तो मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। सिडबी का हेडक्वार्टर लखनऊ है। दोस्तों, आरबीआई के गवर्नर कौन है? आरबीआई के जो करंट में गवर्नर है वो 25वें नंबर के हैं। कौन आरबीआई के गवर्नर है? और साथ में मेरे साथियों आप लोगों को बताना है कि सेबी के चेयरमैन कौन है। आंसर कर दीजिएगा। ये तीनों क्वेश्चन के आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में करने हैं और जल्दी से फटाफट तीनों के आंसर बता दीजिएगा, साथ में तीनों के हेडक्वार्टर भी। जय हिंद, जय भारत।